नाम? राजू कुशवाहा। कहाँ से आए हैं? सिसवा बाजार। दिक्कत क्या क्या थी? मैंने बहुत टाइम दवाइयाँ ली, बहुत टाइम हमने दिखाया, लेकिन कोई फर्क नहीं मिला हमको। क्या साल से परेशान थे? सर जी 4 साल हो गया, एक आध 2 महीने बेसी होगा, लेकिन न्यूनतम 4 साल हम मान रहे हैं, क्योंकि मैं 21 से परेशान हूँ। जैसे महसूस ये हो रहा है कि जैसे पहले थे उसी तरह, न कहूँ दर्द हो रहा है इस समय, न कहूँ दर्द है, न कहूँ कुछ है। मतलब 4 साल पहले जैसे आप स्वस्थ थे 4 साल पहले, हाँ, उस तरह हमको लग रहा है इस समय। इसमें आपको ये लग रहा है जैसे 4 साल पहले आप फिट हाँ, थे, उसी तरह से इसमें भी आप इस समय है फिट एंड फाइन है। हाँ, 4 साल पहले का तुलना में, आज के तुलना में इस तरह हमको लग रहा है कि उसी तरह है। कुल मिला के यहाँ का ट्रीटमेंट से आप सेटिस्फाई हैं? जी सर जी।